मोहम्मद के 11 रेलवे स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी से रायपुर और दुर्ग रेलवे स्टेशन में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। पुलिस अधीक्षक मिलनापुरे के मुताबिक दोनों रेलवे स्टेशनों के निरीक्षकों को यह सख्त हिदायत दी गई है कि वे सुरक्षा को लेकर किसी भी प्रकार की कोताही न बरतें। जनता से अपील करते हुए कहा है कि अफवाहों पर ध्यान न दें और किसी भी संदिग्ध व्यक्ति या सामान के मिलने पर आरपीएफ के टोल फ्री नंबर 182 या पुलिस के टोल फ्री नंबर 112 पर इसकी सूचना तत्काल दें। उन्होंने कहा कि जैसे ही सूचना मिली, छत्तीसगढ़ के सभी महत्वपूर्ण स्टेशनों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। दरअसल एक धमकी भरे पत्र में जैश ए मोहम्मद ने संदेश दिया है कि हम अपने जिहादियों की मौत का बदला लेंगे, हम भारत सरकार के होश उड़ा देंगे और 8 अक्टूबर को रेलवे स्टेशन और मंदिरों को निशाना बनाकर बम से उड़ा देंगे, जिसकी पुष्टि आरपीएफ अधिकारियों ने की है। खासकर दुर्ग के साथ रायपुर राजनांदगांव स्टेशन में भी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। जो अलर्ट जारी किया गया है वो ये है कि हम न सिर्फ दुर्ग की, जिसका नाम आया है उस पत्र में, न सिर्फ दुर्ग बल्कि रायपुर, बिलासपुर, वही जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन है, वहाँ पर हमने सुरक्षा व्यवस्था और बढ़ा दी है। आरपीएफ के साथ हम सर्च कर रहे हैं पूरे एरिया की और पेट्रोलिंग भी हमने बढ़ाई है और ये तो हमने रात से ही शुरू कर दिया है और आगे भी जारी रहेगा। ये 8 अक्टूबर और उसके बाद भी इसको हम ऐसा मानते हैं कि इसमें बहुत सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। वो अलग बात है कि ये न्यूज़ जो है वो कितनी सही है कितनी गलत है, अलग बात है, लेकिन हमारे स्तर पर हमने पूरी व्यवस्था करके रखी है। को फोर्स बढ़ाया, कितने फोर्स अभी और नेक्स्ट लगाएंगे उसमें? हाँ, फोर्स बढ़ाया है, करीब हमने 10 फोर्स बढ़ाया है, लेकिन और हम डिमांड करेंगे आगे बढ़ाने के लिए। मैम, जो कि एक चीज़ और भी देखने को आता है कि अपना जो रायपुर का रेलवे स्टेशन है उसके एग्जिट पॉइंट जितने भी हैं वो सारे ओपन एरिया से, उसको देखते हुए मैम क्या मतलब सुरक्षा की व्यवस्था की गई है, क्योंकि सारे पॉइंट ओपन है? हाँ, पॉइंट्स ओपन है। इसमें हमने डीआरएम साहब के साथ विजिट किया था और उस पर चर्चा चल भी रही है कि जितने कम एग्जिट और एंट्री पॉइंट्स होंगे पुलिस के लिए सुरक्षा करना उतना ही आसान होगा। तो इस पर चर्चा चल रही है, कोशिश होगी कि जितनी जल्दी ये पॉइंट्स बंद हो जाएं, कम से कम एंट्री और एग्जिट पॉइंट रहेंगे तो सुरक्षा व्यवस्था ज़्यादा बेहतर ढंग से हो पाएगी। मतलब बॉम्ब से उड़ाने का था तो कुछ बॉम्ब डिटेक्टर वगैरह कुछ इस तरह? हाँ, वो लगे हुए आरपीएफ हमारे पास तो नहीं, लेकिन आरपीएफ के पास है स्क्वाड है हमारे पास, हम अलग से बीएचक्यू से बुलवाएंगे और डग स्क्वाड भी हैं जो कि रात से ही पेट्रोलिंग कर रहे हैं।